हेलो दोस्तों, मैं हूँ हासिम राजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल था। तो देख पा रहे हैं सुपर स्प्लेंडर है दोस्तों, और ये पहले वाला मॉडल है। यहाँ देख पा रहे हैं स्पोक लगा हुआ है। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम ऐसा है कि ये बंदा ने 6 से 7 हज़ार रुपया लगा दिया, पूरा तरह से इंजन को बनाया है और पैसा काफ़ी लगाया है। तो यहाँ पर वीडियो बनाने का मेन मकसद यही है दोस्तों, आप लोग को बताएंगे कि मैकेनिक ने क्या गलती किया इस गाड़ी के अंदर, जो इतना पैसा लगाने के बाद भी इसको 2 महीना के अंदर इंजन को ओपन करवाना पड़ रहा है। क्योंकि इसका जो है इंजन पूरा तरह से बनाया गया है। कस्टमर ने बोल रहा था कि पूरा तरह से इंजन को बनाया गया है, प्लस ये शुरू से जब बनाया था 2 महीना पहले तभी हमारे पास आया था दोस्तों ये, और बोला कि ये साउंड जैसा इंजन में साउंड था, तो इसने हमको बताया कि इस तरह का है। और अभी इंजन बना के लाया था, करीब 3 से 4 दिन हुआ था। तो किसी ने बताया था इसको, तो लेके आया था यहाँ पर। तो हमने इसको स्टार्ट करके देखा तो इसका करेंग में साउंड हमको मालूम पड़ा। तो हमने कस्टमर से बोला कि भाई इसका करेंग का साउंड है इसके अंदर, तो बोला अभी इंजन बनाया हूँ। तो मैं इसको यही राय दिया कि आप जाइए अगला के पास, जहाँ जो जिसने काम किया है उसके पास जाके उसको बताइए और उसको करके देगा अगला। तो दोस्तों ये 2 महीना के बाद फिर अभी आया है और बोला कि हमारा काम करके दो। तो मैं बोला ठीक है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम है इसका वो बताएंगे हम आपको, किस तरह का दिक्कत है। अभी इंजन नया बना था, 2 महीना हुआ है, जिसमें 1 महीना तो गाड़ी खड़ी ही थी। कंडीशन इसका दिख ही पा रहा होगा आपको। तो यहाँ पर चाबी को ऑन करेंगे, मीटर लाइट ऑन है, गाड़ी को स्टार्ट मारेंगे। यहाँ पर साउंड आप सुनेंगे, साउंड आप सुन पा रहे हैं। इसका साउंड सुन के आप बताइए किस चीज़ का साउंड है, और पसंद कीजिए फटाफट ये साउंड किस चीज़ का है। तो इस तरह का साउंड है इसके अंदर। जैसे सलो में भी देख पा रहे होंगे वजन साउंड आता है, तो ये साउंड जो हमारा करेंग असेंबली का ही होता है। तो यहाँ पर हम बताएंगे, गाड़ी को ऑफ करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों साउंड है हमारा, और हमारा हाउसिंग में भी इशू है, क्लच हाउसिंग का भी साउंड है। तो फटाफट इसको ओपन करते हैं और आपको सारा कुछ लाइव बताएंगे वाकई में हमारा साउंड यहाँ से है कि नहीं। तो दोस्तों तो पूरा इंजन को ओपन करना पड़ेगा, पर हम इधर से ही ओपन करेंगे और आपको बताएंगे कि प्रॉब्लम कहाँ से। चलिए इस ढक्कन को खोल लेते हैं। ओपन कर चुके हैं और इस पैनल को निकालते हैं और डायरेक्टली आपको बताएंगे कि क्या दिक्कत है इसके अंदर। और दोस्तों तो 2 महीना के अंदर इंजन को ओपन करना पड़ा यहाँ पर। तो इस तरह से जो है पैनल को निकाल लेते हैं बाहर की ओर, और यहाँ पर सारा कुछ लाइव बताएंगे। वायरिंग भी निकल चुका है इसके अंदर है। तो यहाँ पर जो है ओपन कर चुके हैं, और यहाँ पर हम आपका दिखाएँगे। यहाँ पर सारा कुछ नया डाला गया है इसके अंदर, देख पा रहे हैं। पर साउंड किस चीज़ का उसी को दिखाएंगे हम। तो यहाँ पर दोस्तों कलर सेट खोले हैं, यहाँ पर देख पा रहे हैं हमारा जो जीपीटी पिनियन है, ये इस सब में निशान आ गया है इसमें, क्योंकि जो हमारा है यहीं से इशू है, तो बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। इसी तरह से एक बार स्टार्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि साउंड यहाँ से है कि नहीं 100%। तो इस तरह से आपको बताते हैं। तो यहाँ पर दिख पा रहा हूँ ये जो हमारा करेंग असेंबली है पूरा तरह से नाच रहा है। यहाँ पर दिख पा रहा हूँ, इस तरह से दिखाया आपको, इस तरह से दिखाएंगे तो आपको समझ में आए। तो पूरा तरह से देख पा रहे हैं जो हमारा करेंगे पूरा तरह से धुंध रहा है इस तरह। तो यही वजह है हमारा सिग्नल जो है सही सेंटर से नहीं चल पा रहा है और इस तरह से साउंड कर रहा है। तो गाड़ी को ऑफ करते हैं क्योंकि इसमें आयल नहीं है, आयल चढ़ नहीं पा रहा है। तो इसका क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, पूरा इंजन नया से बनवाया है, पर इसका जो है करेंग असेंबली जो है आउट है। ये करेंग जो हमारा बेल्ट है, इसकी वजह से जो हमारा ढूंढ रहा है यहाँ पर हमारा बैलेंसर को, और ये पिनियन पूरा तरह से आवाज़ कर रहा है। तो इसको ओपन करते हैं फटाफट। तो ये हमारा बेल्ट है, तो पूरा तरह से इंजन को ओपन करना पड़ेगा। तो फटाफट ओपन करते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इंजन को उतार के हम नीचे ले चुके हैं, और यहाँ पर बता दें मेन प्रॉब्लम है दोस्तों। तो मैकेनिक यहाँ पर गलती किया है, गाड़ी का फिटिंग तो किया है पर इसमें प्रॉब्लम था, इसकी वजह से पूरा तरह से डैमेज। यहाँ पर दिखा दें इस तरह से कितना इसमें पले है, यहाँ पर रखेंगे इस तरह से, और यहाँ पर दिख पा रहा होगा पूरा तरह से ये ढाक है, दिखने में आ रहा होगा। तो ये दोस्तों बाहर के हिस्से में जो है इस चेम्बर में क्लच वाला में वायरिंग लगा रहता है, वो वायरिंग भी टूट चुका है क्योंकि ये टाल था इसके वजह से। तो दोस्तों इसको पूरा ओपन करेंगे और इसका करेंगे सीधा तो होने का चांस बहुत कम ही रहता है,
इसका करेंगे असेंबली ही चेंज कर देंगे, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो पूरा तरह से इंजन को ओपन कर देंगे। पर दिखा दें इंजन को हम इतना फिटिंग कर चुके हैं, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है दोस्तों। जो इशू था इसमें वो बता रहे हैं, क्योंकि हमारे मैकेनिक भाई लोग इंजन फिटिंग कर ही लेते हैं, पर इस तरह का दिक्कत हो जाता है, कभी कभी फंस जाते हैं। तो यहाँ पर करेंगे सापट को जो है पूरा तरह से हम सीधा करवाएँ लेथ में लेके, ये हमारा पूरा तरह सीधा हो गया। यहाँ पर घुमा के बताते ज़रा सा भी आपको टाल नहीं दिखेगा, यहाँ पर दिख पा रहा हो। तो ये प्रॉपर तरह से हमारा सीधा हो चुका है। तो दोस्तों ये जो हमारा करेंगे अंदर से भी आउट था, जो भी बंदा काम करवाया था सही से नहीं करवाया था, अंदर से भी आउट था, इसीलिए हमारा जो पिनियन वगैरह सारा कुछ डैमेज हो गया था। यहाँ पर दिखा दे। तो दोस्तों जब भी काम करें तो ये सब में ध्यान दें, वरना क्या है कि दिक्कत में आ जाइएगा। तो यहाँ पर ये क्लच हाउसिंग को जो है कम्प्लीट बदल दिए हैं, क्योंकि इसका दाती में जो है निशान आ गया था और ये साउंड का इशू हो गया इसके अंदर। तो दोस्तों ये हमारे करेंट की वजह से ये जेपीटी पिनियन देख पा रहे हैं, इसको भी बदली कर दी, क्योंकि ये दोनों जो है हमारा करेंट आउट था उसकी वजह से ये पिनियन भी डैमेज हो गया और ये हमारा क्लच हाउसिंग भी डैमेज हो गया। तो कंप्लीट क्लच हाउसिंग को डाल दिए हैं और जेपीटी पिनियन को डाल दिए हैं। दोस्तों ये हमारा ढक रहने के कारण जो हमारा आउट था इसके वजह से जो है हमारा ये वायरिंग भी टूट गया था। यहाँ पर दिखा दें पूरा तरह से वायरिंग डैमेज हो चुका था, क्योंकि ये करेंगे इसके अंदर अटैच रहता है और ये वायरिंग जो है टूट के पूरा तरह डैमेज हो चुका था। तो ये भी आवाज़ कर रहा था। यहाँ पर दिखा दें स्पाइनल में इस जगह पे यहाँ पर ये वायरिंग रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर पूरा तरह से फिट करते हैं, इंजन को कंप्लीट करेंगे, उसके बाद गाड़ी के अंदर चढ़ा के आपको बताएंगे पहले साउंड कैसा था और अभी कैसा साउंड है। तो फटाफट फिट कर लेते हैं, इसका हेड बल्ब चढ़ा लेते हैं, ये साइड का पैनल लगा लेते हैं, तो सारा कुछ वाश करते हैं, फटाफट फिट करते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं फाइनली इंजन को चढ़ा चुके हैं, पूरा तरह से गाड़ी फाइनल कर चुके हैं। तो दोस्तों इसका साउंड सुनाएंगे हम कंप्लीट, पहले कैसा साउंड था इसमें, अभी किस तरह का साउंड है। तो यहाँ पर फाइनली स्टार्ट करेंगे गाड़ी को। गाड़ी देख पा रहे हो एक सेल्फ में स्टार्ट है, इसका साउंड आप सुन पा रहे हो। तो इस तरह का ग्लैमर सुपर स्प्लेंडर का साउंड होता है, सुनने में आ रहा है। जरा सा इंजन में साउंड नहीं, यहाँ पर ऊपर तरह से जो हमारा स्टार्ट हो रहा है, कोई तरह का इशू नहीं है और साउंड का जो प्रॉब्लम था सारा सॉल्व हो चुका है। तो यहाँ पर गाड़ी पहुँच कर देते हैं। तो दोस्तों इसका जो है मेन करेंगे असेंबली में जो कपड़ा था, बाहर से भी बेल्ट था, किसी मैकेनिक ने ठोक दिया था उसको, और अंदर से भी करेंट बेल्ट था, इसीलिए पूरा तरह से गाड़ी आवाज़ कर रहा था। तो जो सामान लगा सारा कुछ डाल दिया, परफेक्ट तरह से हो चुका है और फाइनली हमारा काम हो चुका है। इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो, ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो यहीं करते हैं।